वेलकम टू डॉक्टर NYR यूट्यूब चैनल। आज का जो टॉपिक है वो है हार्ट साउंड्स। हार्ट साउंड्स के साथ साथ हम देखेंगे स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, हार्ट रेट और कार्डियक आउटपुट क्या होता है। प्लीज़ टेक ए स्क्रीनशॉट। जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर क्या करता है, स्टेथोस्कोप लगाता है हमारे बॉडी में। तो उस स्टेथोस्कोप से क्या करता है, वो साउंड सुनता है, हमारी बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स की साउंड सुनता है। ठीक है ना। किसके थ्रू? जो वो कान में लगाता है तो उसको बोलते हैं स्टेथोस्कोप। ठीक है ना। तो वो जो साउंड प्रोड्यूस होती है हमारी बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स में होती हैं, लंग्स में होती हैं या हार्ट में होती हैं। तो जब हम इन लंग्स की साउंड और इस हार्ट की साउंड को हम सुनेंगे किसके थ्रू? स्टेथोस्कोप के थ्रू। तो उस प्रोसेस को बोलते हैं ऑस्कल्टेशन। ठीक है ना। तो यहाँ पे हम बात करेंगे हार्ट की। जो हार्ट होता है, जब कार्डियक साइकिल होता है, एक कार्डियक साइकिल होता है। कार्डियक साइकिल का मतलब क्या होता है? ब्लड हमारे डिफरेंट पार्ट से, लोअर बॉडी से आएगा, फिर अपर बॉडी से भी आएगा, अपर बॉडी से सुपीरियर वेना केवा से आएगा और लोअर बॉडी से आएगा इन्फीरियर वेना केवा। ठीक है ना। तो ये जो ब्लड होता है ये होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ये आएगा हमारा राइट आर्टरियम में। ठीक है ना। तो इसके बाद कहाँ ब्लड जाएगा? ये जाएगा राइट वेंट्रिकल में। फिर राइट वेंट्रिकल के बाद ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है ये लंग्स में चला जाता है। यहाँ पे मैं इसको लिख दूंगा लंग्स। ठीक है ना। फिर लंग्स के बाद आता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ये आ गया इस लेफ्ट आर्टरियम में। इसके बाद आएगा ये लेफ्ट वेंट्रिकल में। ठीक है ना। यहाँ से फिर ये जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है ये हमारी बॉडी में चला जाएगा। ठीक है ना। ऑक्सीजनेटेड ब्लड ये बॉडी में हमारी चला जाएगा। तो ये पूरा एक कार्डियक साइकिल होता है। तो इस कार्डियक साइकिल के दौरान क्या होती है, हार्ट की कुछ साउंड्स होते हैं जिनको बोलते हैं हार्ट साउंड्स। तो उस कार्डियक साइकिल के दौरान हमारे हार्ट में साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं। यूजुअली 4 साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन इन 4 साउंड्स में क्या होता है, सिर्फ 2 साउंड्स ऐसे होते हैं जिनको हम स्टेथोस्कोप के थ्रू सुन पाते हैं। ठीक है ना। बाकी जो होते हैं 2 उनको हम नहीं सुन पाते हैं। तो ये जो 2 सुनते हैं हम स्टेथोस्कोप के थ्रू, उनको क्या बोलते हैं? फर्स्ट साउंड और सेकंड साउंड। तो फर्स्ट साउंड जो होती हैं इसको लूप साउंड भी बोलते हैं। ठीक है ना। यहाँ पे मैं इसको अंडरलाइन करता हूँ। तो इसको डिनोटेड करते S1 से। S का मतलब क्या होता है? साउंड। 1 का मतलब होता है फर्स्ट। ठीक है ना। तो ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है जो हमारे हार्ट में कुछ वाल्व्स होते हैं जिनको बोलते हैं आर्टरी वेंट्रिकुलर वाल्व्स, बाइकास्पिड और ट्राइकास्पिड की वजह से, इनकी क्लोजर की वजह से ये होता है। ये हार्ट है हमारा, यहाँ यहाँ आर्टरियम है और यहाँ वेंट्रिकल है। इसी तरीके से यहाँ पे आर्टरियम है और यहाँ पे वेंट्रिकल है। बीच में क्या होता है? इनके बीच में वाल्व्स प्रेजेंट होते हैं, इनको बोलते हैं आर्टरी वेंट्रिकुलर वाल्व्स, आर्टरियो वेंट्रिकुलर वाल्व्स। ठीक है ना। ये आर्टरी वेंट्रिकुलर वाल्व्स को AV भी लिखते हैं। तो यहाँ पे जो AV वाल्व होता है उसको ट्राइकास्पिड बोलते हैं और यहाँ पे जो वाल्व प्रेजेंट होता है उसको बाइकास्पिड बोलते हैं। ठीक है ना। जब ये क्लोज हो जाएंगे, मतलब इनका क्लोजर होना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब यहाँ से ब्लड इसके यहाँ पे आएगा ना तो ये क्लोज होना चाहिए ट्राइकास्पिड, ताकि ये जो वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल से इस राइट आर्टरी में ब्लड वापस ना चला जाए। इस बैक फ्लो को प्रिवेंट करने के लिए ट्राइकास्पिड क्लोज होता है। तो ये क्यों, किस तरीके से क्लोज होता है, हमने पिछले प्रीवियस वीडियोस में वो हमने डिस्कस किया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा मैं, आप उसको वॉच कर सकते हैं। जब ये क्लोज हो जाएगा उस दौरान क्या होता है, इस क्लोजर के साथ जो होते हैं साउंड प्रोड्यूस होते हैं जिसको बोलते हैं S1 साउंड या फर्स्ट साउंड।
ठीक है ना। ये जो S1 साउंड जो होती हैं ये लाउडर होती हैं और लॉन्गर देर तक भी रहती हैं। किसके मतलब किससे ज़्यादा देर तक रहती है, सेकंड साउंड के, मतलब जो अभी हम सेकंड साउंड उससे ये ज़्यादा लाउडर होती है और लॉन्गर होती है। दूसरा साउंड जो होती है हार्ट की वो होते हैं सेकंड साउंड। इस सेकंड साउंड को ढुब साउंड भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये क्यों होते हैं, ये क्लोजर ऑफ SL वाल्व्स। SL का मतलब क्या होता है, सेमी ल्यूनर वाल्व्स। ये सेमी ल्यूनर वाल्व्स जो होती है ये भी प्रेजेंट होते हैं हमारे हार्ट में। ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ये हमारा पल्मोनरी आर्टरी, बिल्कुल पल्मोनरी आर्टरी के मतलब स्टार्ट में ही प्रेजेंट होते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे एक और वाल्व प्रेजेंट होता है जो ये ओरोटा के फ्रंट में प्रेजेंट होता है। ये भी वाल्व होता है, ये भी वाल्व होता है। इन दोनों को इकट्ठे क्या बोलते हैं, सेमिल्यूनर वाल्व्स, क्योंकि इनका जो शेप होता है बिल्कुल हाफ मून के जैसे होता है। जब ये बंद हो जाएंगे, जब ये क्लोज हो जाएंगे, इस क्लोजर के दौरान एक और साउंड प्रोड्यूस होते हैं जिसको बोलते हैं सेकंड साउंड, या उसको बोलते हैं डब साउंड। तो ये जो सेकंड साउंड जो होती है ये शॉर्टर होती हैं फर्स्ट साउंड से और लेस लाउडर भी होती हैं फर्स्ट साउंड से। तो इसको हम किससे डिनोट करते हैं, S2। S का मतलब क्या आता है, साउंड, और 2 का मतलब होता है सेकंड साउंड। इसके साथ पढ़ेंगे हम स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है। ये वेंट्रिकल्स हैं, ये वेंट्रिकल्स हैं, ये भी वेंट्रिकल्स हैं। ये राइट वेंट्रिकल हो गई, ये लेफ्ट वेंट्रिकल हो गई, ठीक है ना। जब ये कंट्रैक्ट करें, सिकुड़ जाएं, उस टाइम पे क्या होता है, ब्लड जो होता है इनसे निकल जाता है, बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। तो जितना ब्लड बाहर निकलेगा उस कंट्रैक्शन के दौरान, इन वेंट्रिकल के कंट्रैक्शन के दौरान, दैट वॉल्यूम इज नोन एज, कितना वॉल्यूम निकलेगा ब्लड का, उस वॉल्यूम को बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। अगर हम एक अडल्ट मेल की बात करते हैं, जब हम उसको रेस्टिंग स्टेज पे रखते हैं, ना कोई एक्सरसाइज ना करे ना दौड़े वो, उस टाइम पे जो स्ट्रोक वॉल्यूम जो होता है उस अडल्ट मेल का, उसका वैल्यू, एवरेज वैल्यू निकाला गया है, वो होता है 70 ml पर बीट। मतलब 70 ml हर एक बीट में जो होता है, इस मतलब इन वेंट्रिकल्स के कंट्रैक्शन से बाहर, मतलब बाहर निकलता है। कंट्रैक्शन की जब ये करते हैं तो ब्लड जो होता है इतना एक बीट पे ये वॉल्यूम बाहर निकालती है। तो ये एक एवरेज वैल्यू इसको निकाला गया है, ठीक है ना। नेक्स्ट होता है हार्ट रेट। हार्ट रेट का मतलब क्या होता है, कितनी हार्ट बीट एक मिनट में हमारा हार्ट जो होता है करता है, तो उसको बोलते हैं हार्ट बीट, ठीक है ना। एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की हम बात करते हैं, रेस्टिंग स्टेज पे होगा, तो उस टाइम पे जो एडल्ट मेल की जो हार्ट बीट होती हैं वो होती हैं 75 बीट्स पर मिनट, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा हार्ट रेट का वैल्यू भी आ गया। इसके बाद आता है कार्डियक आउटपुट, ठीक है ना। कार्डियक आउटपुट का मतलब क्या होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये राइट वेंट्रिकल है, इनके दौरान जो होता है ब्लड जब बाहर निकलेगा, लेकिन यहाँ पे कंडीशन होता है किसके थ्रू, ये जो पल्मोनरी आर्टरी और ये जो ओरोटा जो होता है इसके थ्रू, जितना इन वेंट्रिकल्स के थ्रू ब्लड चला जाएगा इच दोनों में, ठीक है ना। तो उस वॉल्यूम, जितना वॉल्यूम ब्लड निकलेगा इनके इस पल्मोनरी आर्टरी और ओरोटा के थ्रू, उस वॉल्यूम का ब्लड को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कार्डियक आउटपुट, ठीक है ना। तो अगर हम देखें इसको शॉर्ट में कैसे लिखते हैं, CO, ठीक है ना, कार्डियक, O मतलब होता है आउटपुट। ये मैथमेटिकली किसके बराबर होता है, SV इंटू HR। SV का मतलब होता है स्ट्रोक वॉल्यूम और HR का मतलब क्या होता है, हार्ट रेट। अगर हम इन दोनों का वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे, जो हमें यहाँ पे आया ये वैल्यू और यहाँ पे ये वैल्यू आएगा, तो इसका जो मतलब कैलकुलेशन के बाद कितना निकलता है, 5250, ठीक है ना। इसको मतलब जब हम और इसको डिवाइड मतलब किस में करेंगे, लीटर इसमें कन्वर्ट करेगा, तो ये आता है 5.25 लीटर पर मिनट में। मतलब इतना जो ब्लड जो होता है, ब्लड का जो क्वांटिटी होती है वो क्या होता है, वो इजेक्ट होता है लेफ्ट वेंट्रिकल या राइट वेंट्रिकल से पर मिनट में, ठीक है ना, 5 लीटर्स, 5.25 लीटर्स।
तो इसको अप्रॉक्सीमेटली क्या लिखेंगे हम, 5 लीटर्स, ठीक है ना, 5 लीटर्स पर मिनट। तो ये हमारा कार्डियक आउटपुट का वैल्यू निकलता है। तो यहाँ पे ध्यान रखना है, जो कार्डियक आउटपुट जो होता है ये ब्लड की मतलब वेंट्रिकल से जो ब्लड इजेक्ट निकलता है थ्रू अरोटा और पल्मोनरी आर्टरी, लेकिन 1 मिनट में, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होता है, कंट्रैक्शन। जब हम स्ट्रोक की बात करते हैं वेंट्रिकल की एक कंट्रैक्शन, मतलब कंट्रैक्ट हो जाएंगे ईच वेंट्रिकल, तब ये स्ट्रोक वॉल्यूम होता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे मतलब जो ब्लड निकलेगा पल्मोनरी आर्टरी और अरोटा के थ्रू बाहर निकलेगा 1 मिनट में, तो उसको हम बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।